Hey guys, so one more झारखंड ज्वेल दशम फॉल। ये अभी जब मैं यहाँ से टर्न लूँगी वहाँ से भी ये करीब 10 किलोमीटर है, जैसा कि इस बोर्ड पे लिखा है। सो देखिए क्या व्यू है जहाँ से आपको टर्न लेना है दशम फॉल के लिए। यहाँ पे दशम फॉल थाना भी लिखा हुआ है। So the place must be kind of safe only. So this is the turn where we'll head towards Dassam Fall. I am covering all the jewels of Jharkhand. So this land can be called the land of falls, the land of temples, the land of natural beauty. तो ये रास्ता काफ़ी सुनसान लग रहा है, भी थोड़ी बहुत मोटरसाइकिल और गाड़ी यहाँ दिखेगी, उन्हीं लोगों की दिखेगी जो लोग ये फॉल देखने जा रहे हैं। Falling from 144 feet. So basically Dassam Fall is a fall that is falling from waterfalls falling from 144 feet. So fall के पहले यहाँ छोटे छोटे मिट्टी के घर वाला एक गांव जैसा है। सारे घर यहाँ कच्चे हैं। सो फाइनली पहुंच चुके हम लोग दशम फॉल, येट अनदर फॉल। यहाँ 219 सीढ़ियाँ। पहले तो मुझे पता ही नहीं था कि फॉल सबके लिए सीढ़ी उतरना पड़ता है। जब आप देख पाओगे, जब से ये हम लोग को 745 अनोइंगली मैंने उतरा है, तब से पहले थोड़ा पूछ लो, रिस्क लो चढ़ने उतरने का। तो यहाँ तो ऑलरेडी बहुत अच्छा साउंड आ रहा है झरने का। Again, very excited to visit one more beautiful place of Jharkhand. फैमिली साथ में मज़ेदार नज़ारा देखते हुए। यहाँ जगह जगह ऐसे रेलिंग्स बनाए हुए हैं, बिल्कुल डिफरेंट है हिंदू फॉल से। यहाँ जगह जगह रेलिंग्स बनाए जहाँ खड़े होकर के फोटोग्राफी कर सकते हो। अभी मैं गिरते गिरते बढ़ गई। दिस इज़ योर मेन फॉल, द ब्यूटीफुल absolutely gorgeous Dassam Fall. Very gorgeous. ऐसी रेलिंग्स बनी है जहाँ लोग प्राइवेसी में खड़े होकर ये सुंदर फॉल, ये यहाँ का मेन अट्रैक्शन है। फॉल में ये झालमुड़ी लेकर के जाओ, स्पाउट्स वाली। तो वहाँ क्योंकि काफ़ी सुंदर जगह है, इसीलिए वहाँ पे शायद फोटोग्राफी पॉइंट्स बने हुए हैं। अगेन वैसा एक झूला जैसा घुंडू में दिखा, यहाँ भी है। बट आई थिंक दशम इज़ लिटिल बिट मोर पिक्चर्स्क देन घुंडू। दैट इज़ माय पर्सनल ओपिनियन। ऐसे तो मैं कोई नहीं हूँ इतने सुंदर सुंदर फॉल्स को आपस में कंपेयर करने वाली, बट आई फाइंड दिस प्लेस रियली ब्यूटीफुल। इसमें एक रेडिंग पॉइंट है, हर रेडिंग पॉइंट पर मैं ब्रीदर ले रही हूँ उतरते समय, मैं वहाँ से यहाँ की ब्यूटी कैप्चर कर सकती हूँ। मुझे किसी ने बताया कि वी आर जस्ट गोइंग टू कैप्चर द व्यू ऑफ दिस प्लेस। द एक्चुअल ब्यूटी इमर्जेस व्हेन द रेनफॉल हैपन्स, दैट इज़ ड्यूरिंग द जुलाई और अगस्त। दैट्स व्हाट आई वाज बीइंग टोल्ड। तो कोई नहीं, जुलाई में भी आ जाएंगे, अपना ही तो स्टेट है, मतलब अपनी ही तो जगह है। कुंडू में नहीं जा पाई थी नीचे तक, पर यहाँ में आई डेफिनेटली ट्राई गोइंग नियर द वाटरफॉल। सो अगेन जो लोग मेरा ब्लॉग फास्ट फॉरवर्ड कर करके देखते हैं, क्योंकि मेरा जो वॉचिंग टाइम है वो काफ़ी कम आता है। ये दशम फॉल है, ये तो मैं सीढ़ियाँ उतर रही हूँ। ये सीढ़ियाँ काफ़ी टर्निंग वाली है, तो मैं उतना रिस्क नहीं लूँगी कि मैं बोलती भी जाऊँ और उतरती भी जाऊँ। मैं थोड़ा थोड़ा देर वीडियो बंद कर दूँगी, और बिकॉज इट इज़ नॉट एडवाइजेबल टू गो मैड अराउंड behind vlogging and to forget that you are actually getting down of very steep stairs
टेक केयर गाइज व्हेन यू कम यहाँ। ऐसे तो फॉल्स में सेफ्टी रहती है, मतलब सेफ्टी आपके ऊपर है यार, मतलब डोंट डू थिंग्स विच यू आर नॉट एडवाइज टू डू। मत करो, क्या ज़रूरत है रिस्क लेने का। हर जगह लिखा जाता है कि इस लाइन के आगे मत जाएं, खासकर बारिश के सीजन्स में तो जाने की ज़रूरत नहीं है। मतलब कभी तो किसी का भी तो बात मान लो। एक और रेलिंग आ गई जहाँ से मैं कुछ वीडियोस बनाऊंगी। मुझे स्टेयर दे रही है, क्यों? मैंने क्या बिगाड़ा भाई तुम्हारा? तो स्टेयर्स बेसिकली आर नथिंग एज कुंडरू। तो मुझे वहाँ काफ़ी प्रैक्टिस हो गई, वो शायद सबसे ज़्यादा स्टीप वाटरफॉल था। एंड यहाँ तो चलो थोड़ा सा रह सके, थोड़ा कम है। एंड यहाँ लोग भी वहाँ से ज़्यादा नज़र आ रहे हैं। So I have height phobia, I have water phobia, I have light phobia. Basically I'm scared of everything. I'm somehow surviving in this world I feel. बट अब जब मैं इन सब जगह व्लॉगिंग करने आ रही हूँ तो मुझे रियलाइज़ हो रहा है मैंने कितना कुछ लाइफ में मिस किया है। बिकॉज आई नेवर यू गो आउट। जब मेरे भाई और मेरे पेरेंट्स जाते थे, अभी आई वुड हैव मिस्ड वन स्टेयर। सो नाउ आई विल गेट डाउन एंड देन स्टार्ट व्लॉगिंग। आई वुड हैव मिस्ड दिस स्टेयर। और एक स्टेयर मिस करने का मतलब आप सीधे लुढ़कते चट्टान में। प्रॉब्लम क्या होता है ना, मैं चट्टान से उतर जाती हूँ। ये चीज़ मैंने हुंडू में देखी थी। अभी जैसे मैं ये चट्टान से उतर के वहाँ तक चली जाऊँगी, फिर मेरे से ना चढ़ा नहीं जाता और फिर मेरा सिर घूमने लगता है। मैं वही सोच रही हूँ कि जहाँ तक मेरे बस की है मैं वहाँ तक चलूँ। क्योंकि पिछली बार मैं बिल्कुल एकदम गिरते पड़ते ऊपर पहुँची थी, वो मैं फिर से दोबारा रिपीट नहीं करना चाहती। अब जैसे इतना सा यही मुझसे पार नहीं होता। Dassam means the act of pouring water. This is a natural cascade built across Kanchi river, and this is a tributary of Swarnarekha river. So the speciality is the noise of this waterfall echoes in the entire region. मैंने ऊपर से ही आपको बताया था कि अभी मुझे झरने की आवाज़ सुनाई पड़ रही है ऊपर से भी।